ज्वालामुखी के बारे में 4 ऐसी बातें जो आज तक साइंटिस्ट भी नहीं जानते। तो फिर वो कौन है जो जानता है, वो आपको लास्ट में पता चलेगा। ज्वालामुखी, जिसे उर्दू में आतिश फिशा कहा जाता है, जमीन के अंदर छुपी आग है जो धातुओं को पिघलाकर बाहर निकाल देती है। इसका टेम्परेचर 800 से 1200 डिग्री सेल्सियस तक होता है। ये जहाँ भी फूटता है वहाँ की हर चीज को खाक कर देता है और चटियल मैदान बना देता है। साइंस की तमाम तरक्की के बावजूद आज तक कोई ये नहीं बता सका कि ज्वालामुखी कब निकलेगा, कितना निकलेगा, कहाँ से निकलेगा और कब तक निकलेगा। ये वो राज है जिसे सिर्फ इस आग को निकालने वाला अल्लाह है जो सब जानता है।